मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करते हैं लीनियर इनइक्वालिटी। लीनियर इनइक्वालिटी क्या है स्टूडेंट्स? लीनियर इनइक्वालिटी इज एन अलजेब्रिक एक्सप्रेशन, ऐसा अलजेब्रिक एक्सप्रेशन जिसमें लेस देन इक्वल ग्रेटर देन और ग्रेटर देन इक्वल ये सिंबल इन्वॉल्व हो, ऐसे एलजेब्रिक एक्सप्रेशन को इनइक्वालिटी बोलते हैं। ऐसे एलजेब्रिक एक्सप्रेशन को इनइक्वालिटी बोलते हैं। और अगर उस एलजेब्रिक एक्सप्रेशन की डिग्री 1 हो तो फिर क्या बोलते हैं उसको? लीनियर इनइक्वालिटी। ओके, अगर ये सिंबल कौन सा है? ये लेस देन इक्वल ग्रेटर देन और ग्रेटर देन इक्वल, अगर ये सिंबल इन्वॉल्व होते हैं किसी एलजेब्रिक एक्सप्रेशन में तो उसको इनइक्वालिटी बोलते हैं। और उस एलजेब्रिक एक्सप्रेशन की डिग्री अगर 1 है तो फिर उसको लीनियर इनइक्वालिटी बोलेंगे। ओके, फॉर एग्जाम्पल एक्स प्लस वाई लेस देन 5। स्टूडेंट्स, डिग्री ऑफ दिस एलजेब्रिक एक्सप्रेशन इज 1 एंड एज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू that if these symbols, these mathematical symbols use, अगर ये mathematical symbol use होते हैं तो उसको हम बोलेंगे inequality। अगर expression की degree 1 है तो क्या हो जाएगी? linear inequality। तो therefore this is linear inequality, this is one of the example of the linear inequality। Now I will tell you the rules to solve the linear inequality problems। Rules to solve linear inequality problems। Students, number 1, if we multiply or divide by a negative number to both side of the inequality, then sign of the inequality reversed। अगर हम किसी नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई या डिवाइड करते हैं टू बोथ साइड ऑफ द इनइक्वालिटी स्टूडेंट्स, देन साइन ऑफ द इनइक्वालिटी विल बी चेंज्ड। मींस अगर लेस देन का है तो ग्रेटर देन का हो जाएगा और ग्रेटर देन का है तो साइन लेस देन का हो जाएगा। रूल्स नंबर 2, if we do reciprocal to both sides of the inequality, if we do reciprocal to both sides of the inequality, inequality
then sine of inequality will be changed. Students, अगर दोनों साइड रेसिप्रोकल करते हैं, then sign of inequality will be changed. Let us take one example to see to show this property. अगर x, students, 1/x rather is less than 5. अगर 1/x 5 से छोटा है, then x क्या हो जाएगा? Greater than 1/5. X की वैल्यू होगी that will be greater than 1/5. अगर दोनों साइड का रेसिप्रोकल करते हैं, then sign of the inequality will be changed. Property number 3. अब इसको मैं और बता देता हूँ आपको, बहुत ही आसान है. If b subtract or divide by a positive or negative number to both sides of the inequality, अगर हम positive number या negative number से को दोनों साइड ऐड या सब्ट्रैक्ट करते हैं, then साइन ऑफ द इनइक्वालिटी रिमेन्स सेम. अगर कोई पॉजिटिव नंबर या नेगेटिव नंबर हम दोनों साइड इनइक्वालिटी के जोड़ते हैं या सब्ट्रैक्ट करते हैं, then साइन ऑफ द इनइक्वालिटी विल बी सेम. ओके, नो चेंज एट ऑल. ओके स्टूडेंट्स, फोर्थ प्रॉपर्टी, अगर if we multiply or divide by a positive number, then again sign of the inequality will not be changed. अगर positive number से multiply या divide करते हो तो inequality का sign change नहीं होगा. Okay students, now I will take some example. Students, let us take one example to solve linear inequality problem. Okay, 2x plus 3 divided x plus 2 less than equal to 1. Students, this expression will not be defined if x equal to minus 2. Means x must not be equal to minus 2. Okay, students, subtract 1 to both sides of the inequality. Then 2x plus 3 divided x plus 2 minus 1 less than equal to 0. Students, we cannot proceed cross multiplication over here. Why? Because the sign of the x, which is unknown variable, is not known. X ka jo sign hai, which is unknown variable, is not known at all. Therefore, we cannot proceed cross multiplication over here. Okay. Taking LCM over here, x plus 2 twice x plus 3 minus x minus 2 less than equal to 0. Okay, solving, simplifying this, 2x में से x कटेगा तो x और 3 में 2 plus 1 divided x plus 2 less than equal to 0. Okay. स्टूडेंट्स, इसके बाद क्या करना है? क्रिटिकल वैल्यूज, ऑफ एक्स, एक्स की जो क्रिटिकल वैल्यूज होंगी वो क्या होंगी? माइनस टू एंड माइनस वन. ओके, plot this value on the number line. Number line में ये value को plot कर देते हैं हम लोग. This is number line, minus infinity to plus infinity. Okay. Always write the critical values in ascending order, because you have to represent
these on the number line. Because you have to represent the critical values on the number line, so you are instructed to write the critical values in ascending order. Ascending order will ignore because you have to represent in the number line. Okay, number line का represent करना है, इसलिए इनको ascending order में लिखना होगा. तो हमारे पास critical values आई -2 and -1. तो -2 को पहले और -1 को बाद में, which is in ascending order. Okay. Students, now I will tell you the sign. Okay. This number line is divided into three part. Up -infinity to -2. Next part -2 to -1. And third part is -1 to infinity. Okay. एक्सी वैल्यू इस पार्ट में फर्स्ट पार्ट में -2 से कम है और हमारे पास एक्सप्रेशन है x+1 / x+2. तो अगर -2 से कम है तो न्यूमरेटर विल बी नेगेटिव एंड डिनोमिनेटर विल आल्सो बी नेगेटिव. तो नेगेटिव अपॉन नेगेटिव क्या होता है? पॉजिटिव. तो यहां पे क्या आएगा? प्लस. ओके. अब इस इंटरवल में -2 से बड़ी और -1 से छोटा. तो -1 से छोटा, इसका मतलब दिस पार्ट न्यूमरेटर पार्ट विल बी नेगेटिव एंड डिनोमिनेटर पार्ट विल बी पॉजिटिव. तो नेगेटिव अपॉन पॉजिटिव क्या होगा? नेगेटिव. ओके. इन थर्ड पार्ट इट इज ग्रेटर देन -1. तो -1 से बड़ा होगा तो न्यूमरेटर विल बी पॉजिटिव एंड डिनोमिनेटर आल्सो पॉजिटिव. पॉजिटिव अपॉन पॉजिटिव क्या होगा? पॉजिटिव. ओके. अब यहां पे एक बात का ये ध्यान रखना बच्चों कि हमारे पास जो सिंबल है दैट इज लेस देन एंड इक्वल. लेस देन एंड इक्वल मींस लेस देन 0 मींस नेगेटिव. मींस नेगेटिव रीजन हमें लेना है. नेगेटिव रीजन कहां से कहां तक है? -2 से -1. लेकिन एक बात का ये ध्यान रखना, हमारे पास इक्वल साइन भी है. मींस -2 विल नॉट बी इंक्लूडेड बिकॉज़ it is not defined. When x equal to -2, then -1 can be taken. -1 को हम ले सकते हैं, लेकिन -2 जो है हमारे पास यहाँ पे open रहेगा. ये this will not be included. Okay. इसके बीच के सारे नंबर हम include कर सकते हैं. Okay. तो what will be the solution of this problem? -2 पर open and -1 पर closed. This is the solution of this problem. Okay students, this is the solution of this problem and I will take one more problem. Students, now we have to solve this problem. |x - 1 / |x - 2 is smaller than and equal to 0. Students, one thing I would like to tell you, modulus x must not be equal to 2. Modulus x की जो value है वो 2 के equal नहीं होना चाहिए. क्यों? अगर ऐसा होगा तो this function will not be defined. This algebraic expression will not be defined. Okay. Students, now find the critical values. Critical values. ओके. तो मॉडुलस x इक्वल टू क्या होना चाहिए? 1 and 2. मॉडुलस x की जो क्रिटिकल वैल्यूज होगी दैट विल बी 1 and 2. तो मॉडुलस x इक्वल टू 1 है मींस x इक्वल टू +-1 और मॉडुलस x इक्वल टू 2 है मींस x इक्वल टू +-2. और राइट ऑल द क्रिटिकल वैल्यूज इन असेंडिंग ऑर्डर. असेंडिंग ऑर्डर में इनको लिख लेते हैं. ऑर्डर असेंडिंग ऑर्डर में सभी क्रिटिकल वैल्यूज को लिखते हैं तो क्या होगा? x इक्वल टू -2, -1, 1 and 2. नाउ वी विल रिप्रेजेंट दीज क्रिटिकल वैल्यूज इन नंबर लाइन. ओके, दिस इज द नंबर लाइन. -∞ से +∞. -2 -1, 1 and 2.
ओके अब इस पार्ट में x इज स्मॉलर देन माइनस टू, माइनस टू से छोटा होगा तो न्यूमरेटर विल बी नेगेटिव, नेगेटिव नहीं ध्यान रखना, माइनस टू से छोटा होगा तो क्या होगा माइनस थ्री हो सकता है, तो न्यूमरेटर क्या होगा, न्यूमरेटर ध्यान से देखना, माइनस थ्री होगा तो क्या हुआ मॉडुलस, माइनस थ्री का जो मॉडुलस होगा दैट विल बी पॉजिटिव थ्री, माइनस वन पॉजिटिव और डिनोमिनेटर भी पॉजिटिव, तो पॉजिटिव अपॉन पॉजिटिव क्या होगा प्लस, ओके प्लस का होगा नेगेटिव नहीं होगा यहाँ पे, प्लस का होगा ध्यान रखना इस बात को। एंड सेकेंड पार्ट है हमारे पास माइनस टू टू माइनस वन, अगर एक्स की वैल्यू माइनस टू से बड़ी है और माइनस वन से छोटी है तो न्यूमरेटर विल बी पॉजिटिव बट डिनोमिनेटर विल बी नेगेटिव, तो पॉजिटिव और नेगेटिव विल बी नेगेटिव, ओके। अब थर्ड पार्ट क्या है, माइनस वन से बड़ी और वन से छोटी, माइनस वन से बड़ी तो ध्यान रखना, माइनस वन से अगर बड़ी है वैल्यू तो न्यूमरेटर विल बी नेगेटिव एंड डिनोमिनेटर आल्सो नेगेटिव, नेगेटिव नेगेटिव क्या हुआ प्लस। अब फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ, फोर्थ पार्ट में एक्स की वैल्यू वन से बड़ी लेकिन टू से छोटी, अगर वन से बड़ी है तो न्यूमरेटर विल बी पॉजिटिव एंड डिनोमिनेटर विल बी नेगेटिव, ओके। एंड सिमिलरली लास्ट पार्ट विल बी पॉजिटिव। अब हमारे पास क्या है सिंबल स्मॉलर देन इक्वल टू जीरो, स्मॉलर देन का मतलब जीरो से छोटे का मतलब नेगेटिव पार्ट। अब नेगेटिव रीजन कौन कौन सा है, माइनस टू से वन, माइनस टू से वन में एक्स की वैल्यू नॉट इक्वल टू टू है लेकिन माइनस वन इंक्लूड हो सकता है, माइनस टू विल नॉट बी इंक्लूडेड, ओके। नेगेटिव रीजन हमें लेना है, अब यहां पर वन ले सकते हैं लेकिन टू को नहीं ले सकते, टू विल नॉट बी इंक्लूडेड, तो सॉल्यूशन क्या हो जाएगा माइनस टू ओपन माइनस वन पर क्लोज्ड, यूनियन वन पर क्लोज्ड और टू पर ओपन, दिस इज द सॉल्यूशन ऑफ दिस लीनियर इनइक्वालिटी प्रॉब्लम। स्टूडेंट्स आई होप यू विल हैव अंडरस्टूड प्रॉपरली टुडेज लेक्चर, वीडियो लेक्चर, ओके। दिस इज द एंड ऑफ द वीडियो लेक्चर, थैंक्स अ लॉट।